एबे एबे आंचलिक पानीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर एक बड़ खबर सामना को आसी। तेबे पानीपाग विभाग सूचना अनुसार ओडिशा रे प्रबल शीत सांग को घन कुहुड़ी 3 दिन जाए विभिन्न जिला को येलो वार्निंग जारी। तेबे एने आज संपूर्ण खबर जानिबा, किंतु ता पूर्व वीडियो टी गुडे लाइक करी चैनल टी को सब्सक्राइब करी बेल आइकन को दबाई ऑल ओवर क्लिक करंतु, जहा द्वारा जेबे भी जे कोनोसी लेटेस्ट पानीपागर सठिक सूचना आम चैनल रे आपण सर्वप्रथम देखि परिबे। तेबे चलंतु लेट नगरी खबर उपर नजर पकाइबा। तेबे सूचना अनुसार ओडिशा रे शीतर प्रकोप जारी रही। प्रबल शीत सांग को घन कुहुड़ी जो अस्तव्यस्त हो पड़ी जनजीवन। तेबे आसंता डिसेम्बर 25 तारिख सकाळ पर्यंत राज्यर विभिन्न स्थान में घन कुहुड़ी देखा। तेबे एही अंचल गुड़िक दृश्यमान दूरता 200 मीटर कम रहिबार संभावना रही। तेबे आगामी 3 दिन जाए घन कुहुड़ी नहीं केतेक जिला को येलो वार्निंग जारी कर जाइछि। गत शनिवार ठारू राज्यर विभिन्न स्थान में राति तापमात्रा धीरे धीरे वृद्धि पाइब। तेबे एहा द्वारा प्रबल शीतरु सामान्य आश्वस्ति मिलिब बोली भुवनेश्वर आंचलिक पानीपाग केन्द्र पक्षर आकलन करा जाइछि। तेबे वायुमंडलर उपर भाग में पश्चिम निम्नचाप रेखा सह जड़ित वायु चलाचल करने द्वारा यह प्रभाव में आभ्यंतरीण ओडिशार किछि जिले में पाग मेघुआ रहिबो, किंतु वर्षा हेबार कौनसी संभावना नथिबा पानीपाग केन्द्र पक्षर कहुଯାଇଛି। तेबे आगामी 24 घंटा मध्य आभ्यंतरीण ओडिशार अनेक स्थान में राति तापमात्रा 2 रु 3 डिग्री जाए वृद्धि हेबार संभावना रही। तेबे गत शुक्रवार जी उदयगिरी रे राति तापमात्रा सर्वनिम्न 5.8 डिग्री रेकर्ड करा जाइछि। सेहिपरि फुलबाणी रे 7 डिग्री, किरोई रे 7.7 डिग्री, सेमिलीगुड़ा और दारिंगबाड़ी रे 8 डिग्री, केन्दुझर रे 8.8 डिग्री, सुंदरगढ़ रे 8.9 डिग्री, अनुगुल एवं नवरंगपुर रे 9 डिग्री, भवानीपाटना रे 9.5 डिग्री, कटक रे 14.4 डिग्री एवं भुवनेश्वर रे 14.8 डिग्री सर्वनिम्न रात्रि तापमात्रा रेकर्ड करा जाइछि। जदि आपन को आम वीडियो भल लगी थाए ताहेले वीडियो टी गुडे लाइक करी चैनल टी को सब्सक्राइब करी रखंतु, जहा फल रे जेबे भी जे कोनोसी लेटेस्ट पानीपागर अपडेट आपण आम चैनल रे प्रथमे देखि परिबे। ब्यूरो रिपोर्ट बी न्यूज ओडिया।